من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا سابق آیت کے اندر جو ذکر تھا انسان نہایت ہی عجلت پسند ہے, عجلت پسندی اچھی چیز نہیں ہے, سنجیدگی اطمینان والی کیفیت اختیار کرنا کبھی غیظ و غضب میں خود کے لیے یا اپنے طرفداروں کے لیے جن سے پیار تھا, محبت تھی, دوستی تھی وغیرہ وغیرہ, جیسا اپنے لیے خیر کی دعائیں طلب کرتا ہے غصے کی حالت میں شر کی دعائیں بھی طلب کر لیتا ہے, کسی کے لیے ہلاکت کے لیے یا خود کے لیے ہلاکت کے لیے, بربادی کے لیے, فلاں کے لیے, غلط کام کے لیے. اس میں کئی ایک مثالوں کے ذریعے سے تفصیلی بات ہوئی تھی. توحید کے بعد توحید کے انکار کرنے والوں پر سابقہ انجام کو سابقہ قوموں کے انجام کے تذکرے کے بعد توحید پر قائم اور باقی رہنے کے لیے طور طریقے اسباق کل ہم پاک ہر چیز کی وضاحت کرتے چلتا ہے, تو آج کی اس آیت کے اندر ہے کہ دیکھو یہ شب و روز کو, رات اور دن کے نظام کو, چاند اور سورج کی گردش کو, جس کے ذریعے سے دن کو چھوٹا کرنا, بڑا کرنا, اور جب رات ہے تو دن غائب ہے, دن ہے تو رات غائب ہے, اس نظام کی وجوہات تفصیلات سابقہ پاروں میں سابقہ آیتوں میں تفصیل کے ساتھ گزری ہے. یہاں ایک بات بتانا ہے کہ یہ بھی کائنات کے اس نظام کے اوپر غور و فکر کرو, تم کو تمہارا خالق معبود حقیقی, تمہارا کارساز کائنات کو کی دیکھ بھال کرنے والا جو قیوم ہے, کائنات کی تدبیر کرنے والا اس کو سنبھالنے والی ذات کون ہے, یہ کمال درجے کی جو صفات ہیں یہ مخلوقات میں سے کسی کے اندر یہ طاقت نہیں ہے, لہذا ہر چیز کی اطاعت کا مستحق وہی ہے کہ تم اسی کی اتباع کرو گے, اسی کے حکم کی اتباع کرو گے, اسی کی اطاعت کرو گے, اس کے بتائے ہوئے طریقے کو اختیار کرو گے. سادے سیدھے الفاظ میں اسلام ہے انسان کو صحیح ڈھنگ کے ساتھ رہنے جینے دنیا کی زندگی گزارنے کا نام. چنانچہ یہاں پر ذکر ہوتا ہے کہ رات اور دن یہ دونوں چیزوں کو اللہ تعالیٰ نے دو آیتیں بنا کر تمہارے سامنے ظاہر کیا. آیت سب سے بڑی قدرت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے, یہ نشانی تمہارے لیے تمہارے رب کی قدرت کو ظاہر کرتی ہے, پہچانتی ہے. اللہ کو پہچاننے کے لیے اللہ تعالیٰ اپنی قدرت کے نمونوں کا ذکر کرتا ہے, اس پہ غور و فکر کرو, تم کو تمہارے رب کی حقیقت اور تمہارے لیے بے حد و حساب انعامات کا کیسے انتظام فرما رکھے ہیں, تو پھر نافرمانی کیوں. یہ رات اور دن کو دو آیتوں کے طور پر بنایا, قدرت کی نشانیاں ہیں, تو پھر ہم کیا کرتے ہیں, یہ نہیں, یہ ہمارا کام, مخلوقات میں کسی کا کام نہیں. رات والی نشانی کو, آیت کو ہم مٹ دیتے ہیں, ختم کر دیتے ہیں, گویا اس کا وجود ہی نہیں ہے, اور دن کی نشانی کو مبصرا, ہر چیز کلیئر دکھنے والی, صاف شفاف, یہ نظام کیوں, اسی کیفیت کو دوسری جگہ فرمایا, وہ جالن نوما صبح آتا, وہ جالن نوما صبح آتا, دوسری جگہ جالن لیلا لباسا, رات کو ہم نے ایک لباس کے جیسا ہر چیز کو کور کر دیا, ڈھانک دیا, رات کے اوقات میں تم راحت آرام پاؤ, دن بھر محنت مشقت کرو, دن میں سونا سستی کرنا یہ انسان کی فضیلت نہیں ہے,
तो इस तरह दिन को हमने रोशन कर दिया, दिखने वाला, देखने वाली, दिखाने वाली चीज। क्यों? अल्लाह ताला ने अपने फजल कमाल को, रिज़्क़ को, रहमत को जो तकसीम करके दुनिया में रखा है ताकि तुम उसका पीछा करो, ये समझ कर तो तुम्हारी कमाई भी इबादत है, तुम्हारे बताए हुए तरीक़ों को इख्तियार करना भी इताअत है, ये तुम्हारे रब की तरफ से उसके फजल से है। नीज इसी निज़ाम के ज़रिए से तुम अपने साल यानी ईयर्स उसका हिसाब किताब भी उसी से लगाते हो, उसी से करार पाते हैं। ये सारा हिसाब किताब जिससे तुम्हारी सारी ज़िंदगी का दारोमदार है। एक मुलाजिम की मुलाजिमत के औकात, आपके कारोबार को स्टार्ट करने उसको ख़त्म करने के औकात, मुख्तलिफ किस्म के प्रोग्राम को जारी व सारी करने के औकात, उसका हिसाब किताब, ये सारा निज़ाम बनाकर अल्लाह ताला ने ही तुमको दिया है। तो उसमें लगे रहना ये मान करके अल्लाह ताला की ये कुदरत है, लेकिन उसके बताए हुए तरीक़े से ये बनाने वाला, चलाने वाला वो अल्लाह ताला की ज़ात है, ये ख्याल रखते हुए मुख्तसर एक है हर हर चीज़ इस कायनात की। इस कलाम पाक में हमने तफसील के साथ खोल खोल कर बयान कर दिया, फसलना और तफसील से बयान करना है, फिर तफसीला नहायत तफसील के साथ। अगर आप तर्जुमा पढ़ेंगे या सुनेंगे, फलां चीज़ का जिक्र कुरान में नहीं मिलता ना, हर चीज़ का है, इसलिए कुरान ने कह दिया छोटी बड़ी खुश्क और तर कोई ऐसी चीज़ नहीं है। तमाम की तमाम चीज़ों को हमने बनाया है, जिक्र कर दिया है। इस कलाम पाक में हर हर चीज़ का तस्किरा है, लेकिन जानने, समझने, गौर व फिक्र करने, मफहूम को पहचानने की ज़रूरत है। बाद मतलब पहचानने के बाद भी नज़र नहीं आता। एक बुजुर्ग जो हमेशा शब रोज़ कुरान पढ़ने वाले, हमारे जैसा नहीं, हम अल्फाज की तिलावत को कहते हैं कि कुरान हमने पढ़ लिया, हर लफ्ज़ के साथ उसके माना, उस माना का मतलब समझ कर पढ़ने वाले। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, यखरुजु रूहुल मुमिनी कमा यखरुजु शारु मिनल अजीनी और कमा खाल नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम। बड़े आराम से, राहत के साथ, आसानी के साथ मोमिन की जो ईमान पर कायम और बाकी है उसका ज़िंदगी सब कर रहा है लिल्लाहियत पर, जब उसको मौत देते हैं, उसकी रूह उसके बदन से निकालते हैं, तो ऐसे आसानी के साथ निकालते हैं जैसे कि गूंदे हुए आटे में अगर बाल आ जाए तो उस बाल को पकड़ कर खींचने के साथ आसानी के साथ बाल निकल जाता है। गूंदा हुआ आटा ख़राब भी नहीं होता, कुछ मशक्क़त भी नहीं होती, फिर इस तरीके से निकालते हैं। इरशाद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हर लफ्ज़ कुरान की किसी ना किसी आयत के साथ ही उसकी वजाहत तफसील है। अब इस इरशाद के मुताबिक कि कुरान ने हर चीज़ को बयान कर दिया है, बयान करने के दो तरीक़े इख्तियार किए। अल्लाह ने कलाम पाक नाजिल फरमा कर उसमें उसूल तौर तरीक़े बता कर तालीम तरबियत पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दे दी, समझा दिया, बतला दिया। ये पहलू को दो दिन पहले भी वजाहत की जा चुकी, ये कुरान एक किताब है, नबी पैगंबर अलैहिस्सलाम भी एक किताब है। फ़र्क इतना है, ये किताब खामोश आपके सामने पेश होती है, उसे गौर व फिक्र करके पहचानो, और पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो किताब हैं आप अपनी ज़बान मुबारक से उसकी वजाहत फरमाते चलते हैं, करते चलते हैं। इसलिए अल्लाह ने हुक्म दे दिया, अगले पारों में जिक्र आएगा। देखो तुम्हारे पैगंबर जो कुछ कहते हैं उसको लाजिम इख्तियार कर लो, यानी ज़रूरी है, और जिस चीज़ से मना किया उससे तुम रुक जाओ। मा आताकुम रसूल फखुज़ूहु व मा नहाकुम अन्हु फन्तहु। इसलिए इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह अपनी दुनिया में उसको चैलेंज भी कर दिया कि दुनिया की कोई भी चीज़ बताओ, तुम नए ज़माने के लिहाज से पैदा हुई अगर चीज़ बता दो
मैं हर चीज को कुरान से साबित करके बतलाऊंगा। अरे जलसे में शख्स ने कहा फुला डिकोरी का कहा है जिक्र, फुला इसका जिक्र कहा है, तो आपने औज बिल्ला पढ़ा, बिस्मिल्ला पढ़ा, आयत शरीफ की तिलावत फरमाई, मा आता तुम रसूल फखुजू वबा नहा कुमानू फंतहु, अल्लाह ताला ने फरमाया तुम्हारे पैगंबर जो फरमाएंगे वो ले लो, है ना, मेरा फरमान है, जिस चीज से मना कर रुक जाओ फिर हदीस सुनाना शुरू कर दो। तो वह हदीस कुरान ही का मतलब है, कुरान ही की वजाहत है, कुरान ही की तफसील और तफसीर है। इसी तरह से ये जो वाकई कर देते थे, एक बुजुर्ग ने कहा मोमिन की रूह इतनी आसानी से निकलती है इसलिए कि रूह का निकलना इंतहाई तकलीफ दे होता है, इसलिए दुआएं हैं मौत की मशक्कत से हमें महफूज रखिए, बोलकर आसानी पैदा करना है। वे काटे तो कटता है, दर्द होता है, काटे कटा जाए और दर्द ना हो ये कहां से होता, लेकिन ऐसा होता भी है, ऐसा होता भी है। ख्याल और फिक्र से किसी एक तरफ मुनहमिक हो जाओ, बदन का एक हिस्सा कट भी जाता उधर एहसास भी नहीं होता। तो उस बुजुर्ग ने एक से जाहिर मरता कुरान पढ़कर इस चीज को कुरान की किस आयत से माना मफूम निकल रहा है तलाश करने की कोशिश की, नहीं मिला। नेक सारे बंदे दुआ फरमाते रहे कि पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बशारा हो जाए ख्वाब में, इसकी वजाहत भी तलब कर लो। तो कई दिनों के बाद बशारा हुआ, आपने यही कहा, तो आपने फरमाया कुरान पढ़ो मिल जाता, फिर पढ़े, फिर उनकी अकल नहीं पकड़ सकी, फिर हुक्म हुआ, फिर बाद में फरमाया सूरह यूसुफ पढ़ो। अब गौर करके पढ़ने लगे, फिर भी जल्दी समझ में नहीं आया, फिर दोबारा पूछे, मैं कहा सूरह यूसुफ को पढ़ो पता मिल जाएगा। तो जब याद को पहुंचे फलम्मा अकबर न हो खत्ताना ऐदिया हन्ना खुलना हाशा लिल्लाहि मा हाज़ा बशरा, ज़ुलैखा पर इल्ज़ाम देने लगा, देने लगे ममलकत के शुरफा लोगों की बीवियों ने, ये क्या दिल देख बैठी मलिका मिसर होने के बावजूद, तो जबान से सफाई हो नहीं सकती थी, उन्होंने अमली तौर पर यह किया, उन औरतों को चाय पर बुलाया, चाय पानी पर शाहाना अंदाज का इंतजाम किया, हर एक के सामने टेबल पर मेवा रखा हुआ है, तेज धारीदार चाकू रखी हुई है, जो तरीका से क्षमता शाहाना काट के खाने का, कहा कि शुरू तो कीजिए। जब हर एक ने मेवा लिया, चाकू रखी काटने के लिए, उसी वक्त हुक्म दे दिया जो कैदो बंद में रखा गया था हजरत यूसुफ को एक कमरे में, ये हाल के उस कमरे में बंद था, ताकीद कर दी, मैं कहते मेरे हुक्म को मानना पड़ेगा, तुम यहाँ से निकलना, ऐसा पार होकर उस कमरे में चले जाना, रुकना नहीं, टिकना नहीं, जो ही निकल कर दौड़ने चलते हुए आगे बढ़े, सारी औरतों का तो की नज़र उस पर पड़ी, ऐसी जमके रह गई, ये हाथ काटने भी लगा, मेवा कट भी गया, हाथ कटने लगा, खून गिरने लगा, लेकिन इनकी नज़रें टिक टिकी बांधे उसी पर, वो चले तो गए लेकिन जो हुस्न इनकी आंखों में बैठ गया उसी पे गौर में लगे रहे। फिर हाथ कटा तो दर्द होना ना, जब एहसास हटाया गया, हाँ ये हो गया बात। तो फरिश्ता रूह निकालने वाला जन्नत का नजारा अपने परों में लेकर साथ में आता है, ऐसा लगता है कि ये जन्नत ही हो गया, जन्नत के हुस्न जमाल पर इतना मुनहमिक रहता है कि इधर रूह निकलती है उसको एहसास नहीं होता, वरना अमल तो पूरा होता है। और दूसरे के लिए मशक्कत पे मशक्कत, हैबत पे हैबत बढ़ते रहती। इस तरह कलाए पाक के अंदर हर चीज़ की हकीकत है, अल्लाह फरमाते हर चीज़ को हमने तफसील के साथ बयान कर दिया है।
अभी चांद की गर्दिश का यानी साइंस वाली दुनिया का दूसरे पारों में कई एतबार से उसकी तफसील है। फिर इसी तरह और दूसरी चीज़ें आ गई, फिर इंसान के वहम के इसकी वजह से मुझे ऐसा हुआ, उसकी वजह से मेहरबानी होगी, ना इसकी वजह से हुआ ना उसकी वजह से हुआ। तेरा ईमान, तेरा यकीन, तेरा अकीदा, तेरी किस्मत, तेरी तकदीर, जिम्मेदार तू है। तू जो इल्ज़ाम उसको जरा ऐसा नहीं, हर एक की तकदीर उसके साथ है। उसकी वजाहत तफसील अगले आने वाले आदमी।